દાહોદ જિલ્લાના સંજલી તાલુકાના એક ગામમાં મહિલા સાથે બનેલી અમાનવીય ઘટનાથી સમગ્ર ગુજરાત સ્તબ્ધ છે આરોપીઓ ઉપર ચારે તરફથી ફિટકાર વરસી રહ્યો છે ત્યારે પંદર આરોપીઓ પૈકી બાર આરોપીઓની પોલીસે ધરપકડ કરી લીધી છે બે આરોપીઓ બાળવયના છે અને જે ત્રણ આરોપીઓ ફરાર છે તેને શોધખોળ માટે પોલીસની ટીમો કામે લાગી છે ત્યારે દાહોદ જિલ્લાના એસપી ડૉક્ટર રાજજીતસિંહ ઝાલાએ આ મામલે પોતાની પ્રતિક્રિયા આપી છે दाहोद डिस्ट्रिक्ट के संजली तालुका के डालसिमल गाँव में अट्ठाईस तारीख को ये घटना बनी थी घटना के तुरंत बाद मीडिया के कुछ लोगों ने डीवाईएसपी पी को ये इतला किया था तुरंत डीवाईएसपी पी अपनी पूरी टीम के साथ वहां गांव पे पहुंच गए थे और ये महिला जो अपने ससुर के घर में इनको रखा गया था वहां से उनको रेस्क्यू कराया और उसके साथ साथ में वहाँ कॉम्बिंग करके तुरंत 12 आरोपियों की अरेस्ट की गई है जिसमें चार महिलाएं हैं चार पुरुष हैं और चार जुवेनाइल एक्यूज हैं। इन सबके खिलाफ महिला को अपहरण करना उसकी इच्छा के विपरीत उसको अपने घर में रखना उनको मार मारना और उनकी जो गरिमा को नुकसान हुआ है उस हिसाब से और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट की सेक्शन 66 ई और 67 के हिसाब से सभी आरोपियों के खिलाफ कार्यवाही की गई है अभी तक सर कितने आरोपी को पकड़ लिया? अभी तक 12 आरोपी को पकड़ा है तीन आरोपियों के लिए हाल में हम लोगों की आ, आ, टीम काम कर रही है सर लोगों से क्या अपील की जा रही है आ, सबसे पहली अपील यही है कि इसमें आई टी एक्ट सिक्सटी सिक्स ई और सिक्सटी सेवन है सिक्सटी सेवन के हिसाब से किसी भी महिला की गरिमा को नुकसान हो उस तरीके का कोई भी मटेरियल सोशल मीडिया में वायरल नहीं करना चाहिए